दोस्तों इन लोगों का चैलेंज चल रहा होता है, जो ज्यादा सीमेंट उठाएगा उसको मिलेंगे 10,000 रुपए। मोटा आदमी चैलेंज को हार जाता है, तभी ये लंबू आदमी आता है और बोलता है चैलेंज को मैं जीत कर दिखाऊंगा, तुम लोग बस मुझे देखते रहो। ये आदमी लंबू के कंधे पर सीमेंट की बोरी रखने लग जाता है। जैसे ही 2 बोरी रखता है, लंबू नीचे गिर जाता है और इस चैलेंज को हार जाता है। तभी बौने आदमी की बारी आती है। अब बौना जो करने वाला है उसे देखने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। तभी ये बौना आदमी यहाँ आके घोड़ा बन जाता है और बोलता है मेरे ऊपर सीमेंट की बोरी रखो। दोस्तों ये आदमी बहुत गुस्से में होता है। अब इसके साथ जो किया उसे देखने के बाद आपको यकीन नहीं होगा। ये आदमी सीमेंट की बोरी ऊपर से ही फेंक देता है। अब लास्ट में क्या हुआ उसे जानने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। दोस्तों बौना आदमी सीमेंट से दब जाता है और जमीन के अंदर घुस जाता है। उसके बाद वो रोने लग जाता है।